हेलो दोस्तों, तो आज मैं आपको बताने वाला हूँ मैकवाइब्स सॉफ्टवेयर के बारे में। तो दोस्तों, ये एक ऐसा सॉफ्टवेयर है जो कि आपके नॉर्मल कीबोर्ड में से एक मैकेनिकल कीबोर्ड की साउंड प्रोड्यूस करवा सकता है। तो अगर आपको मैकेनिकल कीबोर्ड की साउंड पसंद है जो कि कुछ ऐसी होती है, तो दोस्तों आप एक सॉफ्टवेयर का यूज़ कर सकते हैं। तो ये उन लोगों के लिए है जो मैकेनिकल कीबोर्ड परचेज नहीं कर सकते। तो आपको क्या करना है, अपने ब्राउज़र पर आना है। यहाँ पे से दोस्तों आपको सर्च करना है मैकवाइब्स। यहाँ पे जो दोस्तों आपको टॉप पे लिंक दिख रहा है, ये वाला, यहाँ पे आपको चले जाना है जो कि इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है, और यहाँ से आपको इसे डाउनलोड कर लेना है। तो यहाँ पे आपको दिखा देता हूँ फटाफट से। यहाँ पे से आपको इसे डाउनलोड कर लेना है। आप इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पे आ गए हैं। तो मैं अब आपको इसकी साउंड सुना देता हूँ इसको इंस्टॉल करने के बाद। देख सकते हो।